ਜਿਹੜਾ ਆਫਿਸ ਟੂਲ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਆ ਚੈਪਟਰ 1 ਆ 10ਵੀਂ ਜਮਾਤ ਦਾ ਹੈਨਾ ਤੇ ਨਾਮ ਹੈਗਾ ਆਫਿਸ ਟੂਲ ਆਫਿਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਭਲਾ ਸਾਡਾ ਦਫ਼ਤਰ ਦਫ਼ਤਰ ਹੁੰਦਾ ਆਫਿਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਜਿੱਥੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣਾ ਸਕੂਲ ਹੈ ਇਹਦਾ ਸਾਰਾ ਕੰਮਕਾਜ ਕਿੱਥੋਂ ਚੱਲਦਾ ਦਫ਼ਤਰ ਚੋਂ ਹੈਨਾ ਤੇ ਟੂਲ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਔਜ਼ਾਰ ਹਥਿਆਰ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸੰਦ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਟੂਲ ਜਿਹੜੇ ਆ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਕੰਮ ਵਾਸਤੇ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਟੂਲ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਈ ਰਾਜਗਰੀ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਵਾ ਹੈ ਨਾ ਇੱਟਾਂ ਵਾਲਾ ਮਿਸਤਰੀ ਉਹਦੇ ਟੂਲ ਹੁੰਦੇ ਕਿ ਕਾਂਡੀ ਅਤੇ ਸੀ ਯੇ ਵੋ ਹੈ ਨਾ ਲੱਕੜ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਵੱਖਰੇ ਟੂਲ ਹੋਣਗੇ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਈ ਵਾਰ ਵੇਖਿਆ ਹੋਏਗਾ ਟੂਲ ਬੋਕਸ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਗੱਡੀਆਂ ਦੇ ਟਰੱਕਾਂ ਵਗੈਰਾ ਦਾ ਨਾ ਬੋਕਸ ਹੁੰਦਾ ਉਹ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਟੂਲ ਵਗੈਰਾ ਰੱਖੇ ਹੁੰਦੇ ਆਪਣੇ ਪਾਨੇ ਚਾਬੀਆਂ ਜੋ ਵੀ ਪੇਚਕਸ ਪਲਾਸ ਯੇ ਵੋ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ ਕੀ ਆ ਟੂਲਸ 'ਚ ਆਉਂਦੀ ਆ ਹੁਣ ਆਫਿਸ ਟੂਲ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਆ ਕਿ ਆਫਿਸ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲਈ ਜਿਹੜੇ ਟੂਲਸ ਵਰਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਆਫਿਸ ਟੂਲਸ ਠੀਕ ਆ ਉਹਦੇ 'ਚ ਆ ਸਕਦੇ ਆ ਆਫਿਸ 'ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਆਪਾਂ ਕੰਪਿਊਟਰ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਕਰੰਟ ਟਾਈਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜਾ ਕੰਪਿਊਟਰ ਆਫਿਸ 'ਚ ਇੱਕ ਕੰਪਿਊਟਰ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਆਪਣਾ ਉਹ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਜਿਸਟਰ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਲਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਰਜਿਸਟਰਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਡਾਟਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਲੈਪਟੋਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਟੋਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜੀ ਠੀਕ ਆ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੇਨ ਚੀਜ਼ ਕੀ ਆ ਗਈ ਕੰਪਿਊਟਰ ਅਤੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਆ ਨਾ ਉਹ ਆ ਟੂਲਸ ਆਫਿਸ ਦੇ ਠੀਕ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਸਾਰਾ ਡਾਟਾ ਬਣਾ ਕੇ ਸੇਵ ਕਰਨਾ ਉਹਨੂੰ ਮੈਨੇਜ ਕਰਨਾ ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਆਫਿਸ ਟੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਠੀਕ ਆ ਅੱਗੇ ਆਪਾਂ ਇਹਦੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਾਣ ਪਛਾਣ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੰਮ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਲਈ ਹਾਰਡਵੇਅਰ ਅਤੇ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਇਕੱਠੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਹਾਰਡਵੇਅਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਪਤਾ ਨਾ ਹਾਰਡਵੇਅਰ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਜਿੱਦਾਂ ਕੰਪਿਊਟਰ ਪਿਆ ਹੋਇਆ ਹੁਣ ਆਹ ਆਪਣੇ ਪਿੱਛੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਰ ਪਿਆ ਉਹ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਰ ਲੱਗਾ ਕੰਪਿਊਟਰ ਪਿਆ ਹੈ ਕਿ ਆ ਹਾਰਡਵੇਅਰ ਆ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਆ ਠੀਕ ਆ ਜਿਹੜਾ ਵਿੱਚ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕੰਪਿਊਟਰ ਚੱਲਦਾ ਜਾਂ ਜੋ ਵੀ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਮੰਨ ਲਓ ਕਿ ਸੀ ਡੀ ਹੈ ਨਾ ਸੀ ਡੀ ਵੇਖੀ ਨਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਗੋਲ ਜੀ ਹੁੰਦੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਕੀ ਆ ਹਾਰਡਵੇਅਰ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਟੱਚ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਫੜ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਕੀ ਆ ਹਾਰਡਵੇਅਰ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗਾਣੇ ਫਿਲਮਾਂ ਜਾਂ ਫੋਟੋਆਂ ਜੋ ਵੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਐਂ ਟੱਚ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਕਿ ਆਹ ਫਲਾਨਾ ਗਾਣਾ ਫੋਟੋ ਆ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਵੇਖਣ ਲਈ ਉਹਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਨ ਲਈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਡਿਵਾਈਸ ਦੀ ਹੋਰ ਦੀ ਹਾਰਡਵੇਅਰ ਦੀ ਲੋੜ ਪਊਗੀ ਠੀਕ ਆ ਅਤੇ ਉਹ ਕੀ ਆ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਠੀਕ ਆ ਹਾਰਡਵੇਅਰ ਅਤੇ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਆਪਸ 'ਚ ਮਿਲ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਇਕੱਲਾ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਨਾ ਹੀ ਇਕੱਲਾ ਹਾਰਡਵੇਅਰ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦਾ ਠੀਕ ਆ ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਸਿਸਟਮ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਹੁੰਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਇੱਕ ਹਾਰਡਵੇਅਰ ਅਤੇ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਆਪਸ 'ਚ ਮਿਲ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜਾ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਆ ਉਹ ਦੋ ਟਾਈਪ ਹੁੰਦੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਸਿਸਟਮ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਇਹ ਪੱਕਾ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਤੁਸੀਂ ਸਿਸਟਮ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਦਾ ਕੀ ਕੰਮ ਆ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਡਿਵਾਈਸ ਚੱਲਦਾ ਵਾ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਟੀ ਵੀ ਆ ਹੈ ਨਾ ਟੀ ਵੀ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਬਿਜਲੀ ਆਨ ਕਰਦੇ ਜਾਂ ਪਾਵਰ ਉਹਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਜੇ ਉਦੋਂ ਟੀ ਵੀ ਔਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਪਰ ਉਹ ਕਿਉਂ ਔਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ 'ਚ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਆ ਉਹਦੇ 'ਚ ਓਪਰੇਟਿੰਗ ਸਿਸਟਮ ਹੈਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵੋਲੀਊਮ ਵਾਲਾ ਬਟਨ ਦਬਾਓਗੇ ਰਿਮੋਟ ਤੋਂ ਉਹਦਾ ਵੋਲੀਊਮ ਅਪ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜੋ ਵੀ ਉੱਤੇ ਇੰਡੀਕੇਸ਼ਨ ਆ ਉਹ ਆਊਗੀ ਚੈਨਲ ਦਾ ਨੰਬਰ ਵੀ ਆਊਗਾ ਬਟ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਉਹਦੇ 'ਚ ਪੈਨ ਡਰਾਈਵ ਲਗਾ ਕੇ ਜਦੋਂ ਜਾਂ ਕੋਈ ਕੇਬਲ ਲਾ ਕੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਡਿਸ਼ ਟੀ ਵੀ ਲਾ ਕੇ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਚਲਾਉਂਦੇ ਜੀ ਉਹ ਕੀ ਹੋ ਗਏ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਠੀਕ ਆ ਹੁਣ ਮੋਬਾਈਲ ਆ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਨਵਾਂ ਮੋਬਾਈਲ ਆ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਔਨ ਕਰਦੇ ਜੇ ਔਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਠੀਕ ਆ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਨਾਲ ਔਨ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਐਂਡਰਾਇਡ ਦਾ ਐਂਡਰਾਇਡ ਕੀ ਆ ਓਪਰੇਟਿੰਗ ਸਿਸਟਮ ਸਿਸਟਮ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਠੀਕ ਆ ਕੰਪਿਊਟਰ ਔਨ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹ ਔਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਵਿੰਡੋਜ਼ ਵਿੰਡੋਜ਼ ਕੀ ਆ ਸਿਸਟਮ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਜਾਂ ਓਪਰੇਟਿੰਗ ਸਿਸਟਮ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਬਾਅਦ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਕੰਮ ਕਰਾਉਣੇ ਉਹ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਸੋਫਟਵੇਅਰਾਂ ਤੋਂ ਕਰਾਉਣੇ ਆ ਹੁਣ ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਨਵਾਂ ਫੋਨ ਲਿਆਂਦਾ ਉਹ ਔਨ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਕਿਉਂ ਔਨ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ 'ਚ ਸਿਸਟਮ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਕੰਪਨੀ ਵੱਲੋਂ ਇੰਸਟਾਲ ਆ ਬਟ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਭੇਜਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵਟਸਐਪ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਆ ਸੋ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਾਕੀ ਆਪਾਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਵਾ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਠੀਕ ਆ ਸਮਝ ਲੱਗ ਗਈ ਨਾ ਸਿਸਟਮ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਔਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਚਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸਿਸਟਮ ਚੱਲਦਾ ਵਾ ਅਤੇ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਉਹ ਆ ਜਿਹਦੇ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਖਾਸ ਕੰਮ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਜੇ ਕੋਈ ਮੈਸੇਜ ਭੇਜਣ ਵਾਲਾ ਵਾ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਹੈ ਜੇ ਕੋਈ ਟਾਈਪਿੰਗ ਵਾਸਤੇ ਆ ਫਿਰ ਉਹ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਹੀ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਆਫਿਸ ਟੂਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਨਾ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਆ ਜਿਹੜੇ ਆਫਿਸ ਟੂਲ ਦੀ ਕੈਟੇਗਰੀ 'ਚ ਆਉਂਦੇ ਆ ਠੀਕ ਆ ਆਫਿਸ ਟੂਲ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਉਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜੋ ਕੰਪਿਊਟਰ ਦੇ ਯੂਜ਼ਰ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਵਾਲੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਵਧੇਰੇ ਲਾਭਕਾਰੀ ਅਤੇ ਕੁਸ਼ਲ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ
जिथे आप काम करते हूँ आप इतने काम करते आप एप्लीकेशन स्कूल च लिखनी आ कोई डॉक्यूमेंट बनाना कोई रिजल्ट बनाना कोई टाइम टेबल बनाना वो वास्ते आपां नूं की है सॉफ्टवेयर की लोड़ होंदी है ठीक है तो अपना काम जिहड़ा वधिया बना देंदे आ ते डिजाइन वगैरह वो आप सही तरह उन्होंने कर सकते हैं ठीक है तो उन्होंने आपफिस टूल्स ऑफिस प्रोडक्टिविटी टूल्स भी बोलते हैं कि बोलते हैं ऑफिस प्रोडक्टिविटी टूल ठीक है कन्फ्यूज़ नहीं होना दोवों का एक ही मतलब है अगे आप देखा कि ऑफिस टूल्स दुझ किस्म सब तो पहला वर्ड प्रोसैसिंग टूल वर्ड प्रोसैसिंग टूल का मतलब आ कि डॉक्यूमेंट तैयार करने जोड़े एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कंप्यूटर आप इंस्टॉल करते हैं उन्होंने कहेंगे वर्ड प्रोसैसिंग सॉफ्टवेयर या टूल्स वो आता MS वर्ड MS नोटपैड ज कोई होर भी हो सकते हैं सब तो फेमस है MS वर्ड ठीक है आप कोई भी एप्लीकेशन लिखनी है कोई डॉक्यूमेंट बनाना कुछ भी टाइप करना पंजाबी हिंदी इंग्लिश किसी भी लैंग्वेज वो आप ज़्यादातर MS ऑफिस जोड़ा उ खोलते उस यूज़ करते हैं ठीक है डॉक्यूमेंट बनाने लूज़ हों सैकेंड वाला है डाटाबेस सॉफ्टवेयर टूल डाटाबेस का मतलब हों डाटा स्टोर हों डाटा मतलब हों कोई भी जानकारी जिदा हूँ अपने स्कूल लैवल पर की डाटा होगा स्टूडेंट्स की सारी डिटेल जिदा थोड़े नाम थोड़े फादरस नेम मदरस नेम एड्रैस फोन नंबर आधार नंबर बैंक अकाउंट नंबर बैंक का नेम वो सारा की है डेटा ठीक है वह सारा डेटा वा तो वह जो आप कलैक्ट करके एक सॉफ्टवेयर के रखते हैं सारे स्कूल का उन्होंने की कहते हैं डाटाबेस ठीक है और वो जेडे सॉफ्टवेयर च रखते उन्हें सॉफ्टवेयर नू कहिंदे आ डाटाबेस सॉफ्टवेयर टूल ठीक है उहदे च हो सकदे आ डी बेस MS एक्सेस हो सकता बहुत फेमस है भी MS एक्सेस बहुत चलता अगे पैराडॉक्स ओरैकल ये सारे आ कुछ के हैगे आ ये तुसीं अगे आपां इन्हां नू डिटेल च भी बाद च पढ़ांगे उस तो अगे आउंदा स्प्रैडशीट टूल पहला आया ही वर्ड प्रोसैसिंग टूल उस तो बाद आया वा डाटाबेस सॉफ्टवेयर टूल तो तीसरे नंबर पर है स्प्रैडशीट टूल स्प्रैडशीट का मतलब हुंदा वा जिदा आप MS एक्सल यूज़ करते हैं जिदे च आप गणित दे नाल मैथ दे नाल रिलेटड प्रॉब्लम्स सॉल्व कर सकते हैं जिदे च आप रो ते कॉलम दे विच काम करते हैं बजट रिलेटड फाइनैंशियल रिलेटड जिहड़ियां वा स्टेटमेंट्स विक्री का रिकॉर्ड जितना कोई शॉप वगैरह उन्हें विक्री का रिकॉर्ड रखना ना अपनी सेल्स का रिकॉर्ड रखना वो की यूज़ करेगा स्प्रैडशीट टूल नू यूज़ करेगा ठीक है ये सिंपल तुसी एवें डॉक्यूमेंट या एप्लीकेशन वगैरह नहीं लिख सकते ये ना एवें रोज़ के कॉलम बने होंगे सैल बने होंगे है ठीक है उहदे च तुसी अपना हिसाब किताब का काम जिहड़ा वा कर सकते जे उहदे च तां कर सकते उहदे च सहूलत हुंदी आ कि तुसी जिहड़ा वा कुछ भी वड्डी तो वड्डी रकम लिखोगे तो उहदे च एक क्लिक करके तुसी उह सारे नू जोड़ कर सकते जे मल्टीप्लाई कर सकते जे तुहानू दिमाग लाउण दी लोड़ नहीं कंप्यूटर आपे करके दऊगा ठीक है मान लो तुसी पूरा महीना कितों दुध लिया है ना तो तुसी उह रोज़ एंट्री करी गए जो सैल दे विच पूरी रो बन गई तुहाडी कॉलम पूरे च ठीक है तो एंड ते तुसी एक फॉर्मूला लाना वा एको ही क्लिक करनी है वो सारा दुध का हिसाब आ जाएगा कि किन्ना तो पूरे महीने च दुध बनया आया या गया तो किन्ने जिहड़े पैसे बने आ इदां मतलब कि वड्डे वड्डे आप हिसाब किताब कर सकते मान लो ये तो मैं सिंपली तुहानू दुध का दस्सिया ना कि जिदा मोस्टली आप घर करते काम बट कोई वड्डी दुकान तुहाडी है ना शोरूम आ उत्थे भी तुसी इहो जिही काम कर सकते जे कि डेली का तुसी अपना रिकॉर्ड रख सकते जे उहदी कैलकुलेशन जिहड़ी ऑटोमैटिकली होगी उहदे बिल जनरेट हो जाणगे इनवॉइस जनरेट हो जाएगी सारा कुछ हो जाएगा ठीक है जी और तो अगे चौथे नंबर ते हैगा प्रेजेंटेशन टूल प्रेजेंटेशन टूल तो भाव आ कि स्लाइड शो जिदा आप पावर पॉइंट नहीं यूज़ करते पावर पॉइंट स्लाइड शो जिहड़े हुंदे आ वड्डियां वड्डियां कंपनीज जिहड़ियां ना वो अपना प्रोजेक्ट जिहड़ियां मान लो कि किसी नूं तुसीं कुछ समझाउणा वा तुसीं आम वेख्या होएगा कि पिंडां च जां शहरां च भी कई आ जांदे ना गेट खड़काउंदे दुपहरे बैल मारदे आ ते आपां बूहा खोलदे फिर कहिंदे आ कि तुसीं 5 मिंट लई सानूं टाइम दिओ तुहानूं इहीं प्रोडक्ट बारे दस्सणा ठीक है तो पहली गल तो उन्होंने मोस्टली आपां कहिंदे भी नहीं नहीं सानूं नहीं चाहिए इनकेस आपां आख लईए कि चलो आ जाओ है ना तो वो आपां नूं समझाउंदे आ उन्हां कोल फाइल हुंदी आ वो अपने कागज़ पत्र विखाउंदे आ कि आ जिहड़ी तुसीं दवाई लओगे तो फलाने ने लई सी उहदे गोडे सही हो गए है ना या वाल झड़नों सही हो गए वो सारिया चीज़ा
ठीक रहिंदियां। ठीक है, वह की करता वा तुहानू प्रेजेंटेशन दिंदा वा, जिहड़ा भी बंदा आउंदा अपने प्रोडक्ट की मशहूरी करता वा, उहदी ऐड दिंदा, तुहानू समझाउंदा वा वखरी वखरियां तस्वीरां विखा के। प्रेजेंटेशन मतलब वह आपां नूं तुहानू वह चीज़ दिखाउंदा वा, वखरी वखरियां फोटोआं होंदियां उहदे कोल, मैगजीन जी टाइप बणिया हुंदा, तो तुहानू दिखाउंदा तुहानू कि पसंद आ जाए कि आह चीज़ हाँ जी सही आ, तो आपां उह लै लईए, है ना। प्रेजेंटेशन का मतलब इहो ही हुंदा वा, किसी चीज़ नूं प्रजेंट करना। ठीक आ, हाँ ऐड आउंदी आ, जिहड़ियां ऐड्स आ टीवी तो जिन्नियां ऐड्स आ सारियां की प्रेजेंटेशनस आ। ठीक आ, प्रेजेंटेशन का मतलब कि वह आपां नूं चीज़ प्रजेंट करते इस तरीके ना कि आपां वेख के आपां आखीए भी हाँ ये सब तो सही है, तो वधिया कोई नहीं, तो वह आपां लै लईए। ठीक आ, ऐड्स का भी यही आ। ठीक आ, हुण ऐड्स आ जी, जो वेखदे ना पेस्ट चो आपे ही पेस्ट निकलती आ, जां उत्थे कॉइन वगैरह आपे ही एवें घूमते फिरते आ, उन्हां नूं कोई नहीं हिलाउण दिया, वह सारे की आ प्रेजेंटेशन बनाई हुंदी एक हिसाब नाल। ठीक आ, वीडियो एडिटिंग करके तो इदा आप जी पावर पॉइंट के आप बना सकते हैं। ठीक है, तुम कुछ मेरिया वीडियो जो वेखिया होनी वो आप टैक्सट वगैरह आता जाता ना आप ही, वह सारिया की प्रेजेंटेशन बनाई होंगी, वो आप पिछे वो वॉइस ओवर कर दें, तो वह सारी वीडियो जी उदा चलती रही। हाँ, काइन मास्टर होर भी बड़े सॉफ्टवेयर है जिन्हें की हेल्प दे आप हाँ बना सकते हैं। ठीक है, प्रेजेंटेशन तो समय लग गई ना, कोई क्वेश्चन हो रिगार्डिंग पूछ लेना, एवं नहीं सिर मारी जाना कि सू समय लग गई है। हाँ, उस तो अगे फिफ्थ नंबर हैगा मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर। मल्टी का मतलब हूँ मोर दैन वन, एक तो वध, दो भी हो सकते हैं, तीन चार दस किन्ने भी हो सकते हैं। ठीक है, एक तो वध। तो मीडिया का मतलब हूँ माध्यम, जरिया। ठीक है, हाँ ठीक है, मल्टीमीडिया मतलब कि मल्टी मतलब एक दो एक तो वध चीज़ा वरतना, वरत के कोई चीज़ प्रजेंट करनी, जिदा कि मल्टीमीडिया का मतलब जितना वीडियो आ, वीडियो आप सीधी फोटो नहीं ना चाहिए, वो आप आवाज़ भी सुनती है, एनीमेशन भी होंगी आ, तो फोटो भी दिखती है, एक तो बाद मीडिया हो गया ना, है ना, वो आवाज़ भी होंगी आ, फोटो भी होंगी आ, तो एनीमेटिंग भी हिलदी डुलदिया भी है फोटोज वगैरह। ठीक है, उन्होंने की कहें मल्टीमीडिया, समझे। जे कल्ली आडियो आप सिर्फ सुन ही सकते हैं MP3, है ना, फोन जिदा आप गाने सुनते हैं, वह की है वह मल्टीमीडिया नहीं होगा, जां कल्ली वीडियो आवाज़ नहीं हैगी वह भी मल्टीमीडिया नहीं होगा। मल्टीमीडिया का मतलब कि एक तो वध माध्यम, जे कल्ली आडियो भी एक माध्यम है, वह भी अपन समझ लगती है, पर मल्टी च नहीं आता। तो जे आप कोई फोटो वेखते हैं वह भी मल्टी च नहीं आता, क्योंकि वह भी एक सिर्फ आप वेख ही सकते हैं, सुन नहीं सकते, उस भी एक ही मीडिया वा। ठीक है, मल्टीमीडिया मीनस एक तो वध मीडिया नाल चीज़ प्रजेंट होंगी जी, तो मल्टीमीडिया प्लेयर हो सकते हैं, मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर बहुत सारे होंगे आगे आप डिटेल तुम्हें भी थोड़ी यदि रिसर्च कर लो ना कि मल्टीमीडिया की चीज़ या मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर केड़े होंगे आ, तुम यूट्यूब से करो व्हाट इज़ मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर, वो आपे आ जाने तुम। ठीक है, इतों तक समझ लग गई। मोबाइल डिवाइस की जी प्रोडक्टिविटी टूल की गिनती बढ़ रही है, हालांकि मोबाइल प्रोडक्टिविटी ऐप आम कम जिमें कि ईमेल नोट टेकिंग कैलेंडर फंक्शन होंगे हैं, ना कि वधेरे महत्वपूर्ण कामों जिमें कि वर्ड प्रोसैसिंग। कहते कि मोबाइल पर भी जी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर बहुत सारे है, पर इन आप बेसिक काम कर सकते हैं। हूँ आप कही है कि बहुत सारे जो डॉक्यूमेंटेशन आप मोबाइल पर बना लीए वो बननी औखी है, बन जाऊगी नो प्रॉब्लम, बट वो औखा वा कंप्यूटर तो उन्होंने आपजीली जोड़ा वा मैनेज कर सकते हैं, बना सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं। मोबाइल पर टाइपिंग भी आप उन्नी स्पीड ना नहीं कर सकते, उन्ने जो टूल्स भी मौजूद नहीं होंगे। ठीक है, इस करके कंप्यूटर पर आप जो अच्छी तरह काम कर सकते हैं। सो नैक्सट के आप करेंगे MS Word का इस्तेमाल। ठीक है, वो आप अज नहीं करा, वो आप बाद करा, क्योंकि एकदम आप ज़्यादा काम नहीं करना। तो हूँ आप ऑफिस टूल का समय लग गई ना, तो ऑफिस टूल होंगे की आ, तो हार्डवेयर सॉफ्टवेयर की भी समझ लग गई है, तो सिस्टम सॉफ्टवेयर के एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के फर्क है भी पता चल गया। तो पांच जिहड़े ऑफिस टूल आप पढ़े आ, पांच किस्मां पढ़िया, पहला हैगा ही वर्ड प्रोसैसिंग टूल, दूसरा डाटाबेस सॉफ्टवेयर टूल, तीसरा स्प्रैडशीट सॉफ्टवेयर, तो चौथा हैगा ही प्रेजेंटेशन, तो पंजवा हैगा ही मल्टीमीडिया। ठीक है, ये रिगार्डिंग सब क्लीयर है ना तुहानू, तो कंप्यूटर किताबां सारे को है, एक करा तुसीं जिहड़ा वा इहनू फिर पढ़ लेना वा, तो तुहानू चंगी तरह समझ आ जूगी। थैंक यू।